स्टूडेंट्स, टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। इस वक्त जो है वो मैं नाम अनाउंस करूँगा। अब्दुर्रहमान वर्ग मोहम्मद रियाज। अब्दुर्रहमान रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। ले लें अपनी बुक्स। पिछली दफ़ा आपका क्या स्कोर था अब्दुर्रहमान? 36। 36? अच्छा, तो बेहतरी की उम्मीद है इस दफ़ा। अच्छा, मैंने एक सवाल आपसे पूछना है, आप मुझे बता दें कि पावर पॉइंट में बनी हुई फाइल को प्रेजेंटेशन कहा जाता है। ठीक है, शाबाश। पावर पॉइंट में बनी हुई फाइल प्रेजेंटेशन कहलाती है। फिर इसके अंदर स्लाइड्स वगैरह। ठीक है, शाबाश। अच्छा, टेस्ट आपने यहाँ पे देना है या बाहर जाए? हम बाहर ही जाए, वहाँ पे प्रैक्टिस है आपकी, देख लें। अच्छा, अगर बाहर गए तो फिर ये आप मुझसे वादा करें कि स्कोर पीछे वाले टेस्ट से जो ज़्यादा होगा। तो फिर यहाँ करें, फिर अगर चलें जी, ठीक है, जाने दें। ठीक है, अब्दुर्रहमान के साथ हम चलते हैं और फिर जो है वो देखते हैं क्या स्कोर है अब्दुर्रहमान। यहाँ बैठे हो अब्दुर्रहमान, चले ठीक है। हाँ, ये आवाज़ कम करे। चले ठीक है, आवाज़ कम कर दी है। ठीक है, अब्दुर्रहमान हुआ है या नहीं हुआ? जी बेटा, हो गया। ये मेरा माइक भी पकड़ के लिए साथ से। यस जी बेटा, क्या स्कोर आया है बेटा? सर 33। 33। 2 मिनट और 20 सेकंड। और पुराना स्कोर क्या था? 36। 33 कम हो गया उससे भी। यहाँ बैठ के 36, वहाँ बैठ के जो है वो 33। फिर फ़ायदा क्या हुआ? चलें, 33। मिस्टेक्स आपकी क्या थी? 80 मिस्टेक्स थी। क्या हो गया यार आपको? टाइम कितना स्पेंड किया है? सर 2 मिनट 20 सेकंड। 2 मिनट 20 सेकंड तकरीबन। ठीक है बेटा, ओके हो।